बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। आज की ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ निसान अल्टीमा 2016 मॉडल है। इस गाड़ी में मसला ये आ रहा है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है, जैसे कि आप इधर ये चेक कर सकते हैं, ये गाड़ी पार्किंग पे है, ये पुश बटन है। ठीक है, ये इसका रिमोट है। अभी ये देखिए मैं इसके पास करता हूँ। ठीक है, और ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ठीक है, उसके बाद इसका गेयर लीवर को भी बात का होता है, गेयर लीवर भी ये इसको आगे पीछे करने से फिर भी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, लेकिन ये फिर भी ये देखिए मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ। ठीक है, गाड़ी फिर भी स्टार्ट नहीं हो रही। तो करते हैं इसको डायग्नोस और चेक करते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है। जी, तो इस तरह आपने अपना ब्रांड सेलेक्ट कर लेना है। ये गाड़ी निसान है। इधर से भी हम ऑटोमेटिक सर्च करेंगे, ओके कर देंगे। ठीक है, तो ये अभी हम सिस्टम सिलेक्शन करेंगे क्योंकि हमने अपना इंजन चेक करना है। ठीक है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, जी, तो इधर से अभी हम रीड फॉल्ट कोड करेंगे। तो जिस तरह आप देख सकते हैं कोई कोड नहीं है इसमें। ठीक है, तो अभी हम बैक चलते हैं, जाके इसका सबसे पहले ब्रेक स्विच चेक करते हैं। तो उसके लिए भी हमें इसका जो एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम ABS है इसमें जाना पड़ेगा। ठीक है, तो जो ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये देखिए ये दो लाइटें आ जाएंगी, क्योंकि ये कंप्यूटर हमारा इसको डायग्नोज कर रहा है, चेक कर रहा है इसको। ठीक है, रीड फॉल्ट कोड करते हैं। तो ये इसका ये वाला कोड नहीं है। ठीक है, बैक जाएंगे। अभी हमने रीड डाटा स्ट्रीम करना है। ठीक है, तो मेन सिग्नल, अच्छा अभी हम इधर सेलेक्ट करेंगे अपना ब्रेक स्विच। ये स्टॉप लैम्प स्विच लिखा हुआ है, इधर ओके कर देंगे। इधर से अभी हम ओके करेंगे। ठीक है, अभी ये देखिए ये ऑफ आ रहा है। जो ही मैं ब्रेक प्रेस करूँगा इसको ऑन होना चाहिए। ये देखिए ये भी ऑन हो रहा है। ठीक है, यानी ये हमारा ये काम कर रहा है। तो कस्टमर ने ये चेंज भी करवा लिया है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये चेंज भी हो चुका है, लेकिन फिर भी वैसे ही है। ठीक है, ये न्यू ब्रांड लेके आया है। ठीक है, लेकिन फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। ठीक है, तो चलते हैं इसका वो देखते हैं फ्रंट में, इसके फ्यूज़ वगैरह चेक करते हैं कोई फ्यूज़ का इशू है या किस चीज़ का इशू है। जी, तो फ्रंट से फ्यूज़ वगैरह मैंने सारे चेक कर लिए हैं। इसका फ्यूज़ बॉक्स इधर लगा होता है। ठीक है, किधर लगा होता है, किधर लगा होता है। फ्यूज़ इसके ये सारे ठीक है, ये मेन करंट वगैरह भी आ रहे हैं। ठीक है, तो जो हमारा ये मेन फॉल्ट है ना, ये देखिए ये तारें आपको नज़र आ रही होंगी, ये मोटी वाली वायरें। ठीक है, ये देखिए ये हमारी स्टार्टिंग वाली वायर है, ये रेड कलर की स्टार्टिंग वाली वायर है। ठीक है, और ये देखिए ये दरअसल गाड़ी ये अमेरिकन ब्रांड है ये वाली। तो जिस तरह हमारे पाकिस्तान में, मैं पाकिस्तान से हूँ, पाकिस्तान में जिस तरह ये हमारा ट्रैकर सिस्टम करते हैं ना, मुझे ये इसका फॉल्ट मिला है। ठीक है, ये देखिए सारे उन्होंने ये वायरें कनेक्ट की हुई हैं। जी, तो जितने भी आपको ये जंक्शन नज़र आ रहे हैं ना, ये वाले, ये और ये वाले जंक्शन ये आपको नज़र आ रहे होंगे, ये सब ये बाद में लगे, यानी आफ्टर मार्केट लगे हुए हैं ये वाले। ठीक है, तो मैं इसका ट्रैकर भी दिखाता हूँ आपको। तो ये मेरे पास ये वाली डिवाइस है, इससे मैं ये गाड़ी, कोई भी गाड़ी है, इससे मैं स्कैन करता हूँ। ठीक है, ये कम पैसों में बहुत अच्छी ये वर्क करती है। तो ये देखिए ये ट्रैकर लगा हुआ है इसका। ठीक है, अभी इसको मैं डिस्कनेक्ट करूँगा, तारें सीधी अपनी ओरिजिनल जगह पे लेके आऊँगा, तो इंशाल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं इस पर थोड़ा वर्क कर लूँ, तो फिर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाता हूँ। ये ट्रैकर लगा हुआ। ठीक है, इन गाड़ियों में अक्सर ट्रैकर लगाते हैं, ये जो अमेरिकन ब्रांड है ना, ये तकरीबन 10 गाड़ियों में से 7 गाड़ियों में ये ट्रैकर ज़रूर लगा होता है। बाकी मैं इस पर थोड़ा काम कर लूँ, फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाता हूँ गाड़ी स्टार्ट हुई है या नहीं। जी, तो फ्रेंड्स ये हमारी ये वाली वायर, ये देखिए मैंने उतार दी है। ठीक है, इसमें लगा था ये वाला। ठीक है, ये वाला ट्रैकर लगा था इसमें। ठीक है, ये ट्रैकर था, ये इसका ग्रिप है,
ये इसकी वायरिंग वगैरह ठीक है। ये देखिए ये मैंने इसके जंक्शन वगैरह उतार दिए हैं, क्योंकि ये रेड वाली मोटी वायर ये सीधी ये स्टार्टर को मारे यानी सल्फ को जाती है, ठीक है। अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ तो फिर मैं दिखाता हूँ। जी तो फ्रेंड्स अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है, ठीक है। तो इसी ट्रैकर का ही मसला था, क्योंकि पहले गाड़ी क्रैंक वगैरह नहीं कर रही थी, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। तो इसी तरह अमेरिकन ब्रांड में अगर बाज़ का इस तरह होता है गाड़ी बिल्कुल नहीं होती, तो इसके ये साइड पैनल पे अक्सर वो ट्रैकर लगा होता है। ज़्यादातर गाड़ियों को ये ट्रैकर ही लगा होता है जो अमेरिकन ब्रांड होती है, जो इस तरह स्टार्ट नहीं हो रही होती। आप पहले उस वायर से डायरेक्ट सल्फ मार के देख लें, अगर तो सल्फ आपका ठीक है तो फिर ये ट्रैकर को आपको डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। ओके, अल्लाह हाफिज़।